ब्रो भाई कहाँ जा रहे हैं अपन? मुक्ताई वाटरफॉल जा रहे भाई। चलते हैं ब्रो। हाँ चलो मेरी जान। कमलेश भाई एक्सपीरियंस शेयर करो अपना कैसे। एक्सपीरियंस शेयर करे भाई। 4 साल पेट्रोल खर्च करके क्या मतलब है दूर आकर के। हाय गाइस, हम लोग 120 किलोमीटर से आए नागपुर से ये वाटरफॉल देखने के लिए, पर यहाँ देखो पानी नहीं है, पूरा खट्टा हो गया।